अगर तुम भी एक अपार्टमेंट में रहते हो और डॉग लेने के बारे में सोच रहे हो तो ये वीडियो आखिर तक देखना, क्योंकि अगर गलत ब्रीड चूज करी तो रिग्रेट मिलेगा, वो भी डेली। अगर तुम्हारा फ्लैट छोटा है, तुम हाई एनर्जी डॉग लेकर आते हो तो वो डेली तुम्हारे लिविंग रूम में तांडव करेगा। उसके बाद तुम्हारी मम्मी तुमसे बोलेंगी या तो कुत्ता रहेगा घर में या तुम रहोगे। देखो, हर फैमिली डॉग अपार्टमेंट डॉग नहीं होता। इंडिया के क्लाइमेट, स्पेस और लाइफस्टाइल के हिसाब से सिर्फ कुछ ही ब्रीड रियलिस्टिकली इसमें फिट बैठती हैं, बाकी सब ट्रेंड है, प्रैक्टिकल नहीं। और हाँ, अगर डॉग का साइज छोटा है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो इजी डॉग होगा। तो इसका एक डिटेल्ड वीडियो मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे पोस्ट कर दिया, जाके चेकआउट कर लो, लिंक मैंने बायो में दे दिया। और सब्सक्राइब करना मत भूलना। मैंने 5 डॉग ब्रीड्स को ब्रेक डाउन करा जो एक्चुअल में इंडियन अपार्टमेंट्स में फिट बैठती है। और कमेंट करके बताओ तुम्हारे पास कौन सा डॉग है, तुम उसके साथ चिल कर रहे हो या स्ट्रगल कर रहे हो। ऐसी और वीडियोस के लिए अपने भाई को फॉलो करते रहो एंड बी अ रिस्पॉन्सिबल पेट ओनर।